अभी तो सॉरी आपका हमारे यूट्यूब चैनल पे 4 किसान है दोस्तों हमारे वाले हैं ड्रिल मशीन का स्टैंड दोस्तों हम ड्रिल मशीन से जब लोहे का होल करते हैं तो उसके अंदर क्या होता है कि लोहे का होल ड्रिल मशीन नहीं होता तो उस सिस्टम को लेकर हम ये दोस्तों हमारी ड्रिल मशीन करते हैं जल्दी से इनका नीचे सेट और इस पत्थर पर तो हमारी ड्रिल मशीन का जो स्टैंड बनके चलता है